आज बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट लेके एक्सपेरिमेंट क्या है कि आज हम पानी को भाप में बदलेंगे। उसके लिए हमने एक मॉड्यूल मंगाया है, वो आपको हम दिखाते हैं। वो पूरा सेटअप लगा हुआ है, केवल आपको दिखाना है। अगर आपको फुल एक्सपेरिमेंट वीडियो देखना है कि हमने उस मॉड्यूल को कैसे स्टेप बाय स्टेप जोड़ा है, तो आप चैनल में जाएं, आपको फुल वीडियो मिल जाएगा और आपको फुल वीडियो देखें। और उसमें नाम भी बताया गया है, हम आपको ये भी बता देंगे, उसका लिंक भी दे देंगे। हमने फ्लिपकार्ट से मंगाया है, तो वहां से आप मंगा के देख सकते हैं। आपको दिखाते हैं एक्सपेरिमेंट। इसमें हमने पावर दे दिया है, ये चार्जर है अपना, इसमें हमने पावर दे दिया है। हमें ये स्विच लगा है, स्विच को दबाना है। ये हमने स्विच को दबा दिया और ये देखिए आप, इसमें जो भाप